कछुआ और चिड़िया। एक जंगल में एक छोटा कछुआ और एक नन्ही चिड़िया रहते थे। कछुआ हमेशा धीरे चलता और उदास हो जाता कि वह उड़ नहीं सकता। चिड़िया ने कहा, हर किसी की ताकत अलग होती है। तुम धीरे चलकर भी मंजिल तक पहुंच सकते हो। एक दिन जंगल में आग लगी। चिड़िया ने अपनी छोटी चोंच से पानी लाना शुरू किया, लेकिन वह अकेली थी। तभी कछुआ धीरे धीरे आया और अपने मजबूत खोल में पानी भरकर आग बुझाने लगा। साथ मिलकर उन्होंने जंगल को बचा लिया। सीख मोरल: हर जीव में कोई न कोई विशेषता होती है।